सो गाइस आज हम देखने वाले हैं एक 1,05,000 रुपीज का पीसी बिल्ड एंड यानी कि 1,05,000 रुपए का पीसी बिल्ड है। तो अगर आपका बजट 1,00,000 रुपए के आसपास में है तो आप इस पीसी बिल्ड को यहां पर जो चेकआउट कर सकते हो। कंपोनेंट्स का जो हम लोगों ने इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करा है वो काफी जबरदस्त है। बात करेंगे हर चीज के बारे में तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। सबसे पहले तो गाइस मैं आप लोगों को बताता हूं कि इस पीसी को ऑर्डर करा है हमारे डेविड इब्राहिम जी ने, जो कि रहने वाले हैं सिक्किम के। तो जी हां, काफी दूर से यार ऑर्डर आया एंड ये पीसी जो है पैक होकर शिप होगा सिक्किम में। अब गाइस बात कर लेते हैं कि किन किन कंपोनेंट्स का इस पीसी बिल्ड के अंदर हम लोगों ने यूज करा है। लेकिन उससे पहले इब्राहिम जी की तरह अगर आपको भी यहां पर एक पीसी ऑर्डर करना हो तो आप कैसे कर सकते हो। आपको हमारा स्क्रीन पर नंबर देखने को मिल जाएगा 7303986007। इस नंबर के ऊपर आप लोग कॉल कर सकते हो सुबह के 10 बजे से लेकर के शाम के 6 बजे तक फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। ठीक है, कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। हमारी जो सेल्स टीम है वो आपको अच्छी तरीके से गाइड कर देगी कि आपको किस बजट के हिसाब से क्या कंपोनेंट्स लेने चाहिए एंड एक बार कंपोनेंट्स डिसाइड हो जाए तो आप किस तरीके से वहां से जो है व्हाट्सएप के थ्रू ही अपना पीसी जो है ऑर्डर कर सकते हो। बाकी अगर डायरेक्टली जाके बाय करना है तो आप हमारी वेबसाइट से जाके बाय कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक देखने को मिल जाएगी। modexcomputers.com हमारी वेबसाइट है। ठीक है, अब गाइस बढ़ते आगे एंड बात करते हैं सभी कंपोनेंट्स के बारे में। सबसे पहले गाइस शुरुआत करते हैं एंड बात करते हैं यहां पर हमारे प्रोसेसर के बारे में। तो प्रोसेसर इसके अंदर जो यूज करा है वो आ जाता है AMD की तरफ से Ryzen 5 5600X प्रोसेसर। एक काफी बढ़िया सीपीयू हुआ करता था, अभी भी बहुत बढ़िया है, लेकिन थोड़ा सा महंगा मिलता है यार इंटेल के मुकाबले। अभी फिलहाल ना इंटेल के ऊपर जाना एक ज्यादा बेटर चॉइस है। देखो मैं तो अपनी वीडियो के अंदर बताता रहता हूं कि क्या बेटर चॉइस है। भले ही कस्टमर ने ये लिया, सबकी अपनी प्रेफरेंस होती है। कुछ लोगों को सिर्फ AMD ही पसंद होता है, भले अगर उनको एक्स्ट्रा पे करना भी पड़े तो भी वो AMD ही बाय करेंगे, क्योंकि वो एक ट्रस्ट वाली बात हो जाती है कि जिस ब्रांड के ऊपर उनको ज्यादा कंफर्टेबल होते हैं। तो बाकी एक स्मार्ट चॉइस बताओ तो इस समय 12400F लोगे तो वो काफी एक स्मार्ट चॉइस रहती है, प्राइस के हिसाब से काफी बढ़िया चीज मिल जाती है। तो 5600X प्रोसेसर, 6 कोर 12 थ्रेड, गेमिंग स्ट्रीमिंग एडिटिंग कुछ भी कर रहा हूं सभी वर्कलोड्स में काफी अच्छा खासा कोर काउंट मिलता है, बहुत बड़े तरीके से यहां पर साथ आपका निभा देगा। बात करेंगे यहां पर हमारे मदरबोर्ड के बारे में, तो इसको हम लोगों ने पेयर करा है Asus की तरफ से उनके प्राइम B550MA मदरबोर्ड के साथ में। यहां पर एक काफी डिसेंट सा मदरबोर्ड है यार, B550 चिपसेट के ऊपर आ जाता है एंड एक Ryzen 5 5600X प्रोसेसर के हिसाब से काफी बढ़िया है। एंड वैसे तो इसके साथ में स्टॉक कूलर मिलता है 5600X के साथ में, बट यहां पर हम लोगों ने एक अलग से आफ्टर मार्केट एयर कूलर का यूज करा है। थोड़े से जो थर्मल्स है वो और इंप्रूव हो जाएंगे स्टॉक कूलर के मुकाबले, साथ ही साथ थोड़ा सा लुक्स भी बढ़ जाएंगे। तो ये डीप कूल का GT ARGB गैमेक्स GT ARGB एयर कूलर एंड यहां पर इसमें देख सकते हो आपको ना दो जगह RGB मिल जाती है। तो यहां पर डीप कूल का लोगो है, ठीक है, इसके अंदर आपकी ARGB चलती है एंड ये जो फैन है ये भी ARGB सिंक हो जाता है आपके पूरे पीसी के साथ में, जो कि अभी यहां पर पूरा पीसी आप लोग देख सकते हो एक ही कलर में यहां पर जल रहा है। पूरा पीसी जो है यहां पर सिंक हो रखा है। अब गाइस बात करते हैं यहां पर हमारे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हम लोगों ने इसके साथ में यूज करा है वो आ जाता है गैलेक्स की तरफ से उनका RTX 3060 वन क्लिक OC वाला एडिशन है ये। एंड गैलेक्स के जो ग्राफिक्स कार्ड्स हैं इनकी भी ओवरऑल जो है क्वालिटी काफी सही रहती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आती है। आप यहां पर देख सकते हो, ठीक है, यहां पर आपको फुल ऑन यहां पर बैक प्लेट वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा लोग गैलेक्स को ऐसा समझते हैं कि भाई सस्ता ब्रांड है, ऐसा नहीं है यार। आप गैलेक्स एक बार लेके चूज करके देखो, एक बार लगाओ तो सही अपने पीसी के अंदर, फिर आपको पता चलेगा कि इनकी भी क्वालिटी यार काफी अच्छी रहती है। आफ्टर सेल सर्विस भी इनकी काफी बढ़िया रहती है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको दूसरे ब्रांड्स के मुकाबले थोड़ा सस्ता भी पड़ जाता है। तो अगर आप प्रीमियम पे नहीं करना चाहते, थोड़ा बजट लिमिटेड है, तो आप गैलेक्स जैसे ब्रांड के साथ में भी यहां पर जा सकते हो। क्वालिटी भी अच्छी रहती है, सर्विस भी काफी बढ़िया रहती है। अब बात करते हैं यहां पर हमारी रैम के बारे में। तो भाई वैसे तो देखो 5600 थोड़ा सा ही पीसी ना और सस्ते में बन सकता था, बट इसमें थोड़ा सा जैसे एयर कूलर एक्स्ट्रा ऐड हुआ है, ट्राइडेंट जी रैम लगी है। ठीक है, रैम के बारे में बता रहा था ना, तो थोड़ी सी महंगी रैम इसके अंदर यूज करी है जो कि G-Skill की ट्राइडेंट जी RGB एंड यहां पर देख सकते हो 16GB की किट है ये। 8 GB की दो स्टिक्स का हम लोगों ने यूज करा है, 3200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है, CL16 वाली किट है ये। 16GB रैम परफेक्ट रहती है डुअल चैनल के अंदर, गेमिंग स्ट्रीमिंग एडिटिंग हर एक वर्कलोड के अंदर। बात करते गाइस यहां पर हमारी स्टोरेज के बारे में। तो स्टोरेज के लिए हम लोगों ने यूज करी XPG की 512GB की M.2 NVMe SSD जो कि आती है XPG की तरफ से उनकी S5। बाकी फॉर सम एक्स्ट्रा स्टोरेज यहां पर एक 1 TB की हार्ड ड्राइव का यूज करा गया है। अब बात करते हैं गाइस पूरे पीसी को पावर अप करने के लिए एक 650 वॉट की पावर सप्लाई है, वो इनफ रहेगी। तो कूलर मास्टर की 650 वॉट, मास्टर वॉट एलिट का हम लोगों ने यहां पर यूज करा है, ब्रोंज V2 काफी बढ़िया है पूरे पीसी के हिसाब से। बाकी कैबिनेट
बहुत सारे पीसी के अंदर लगा करके दिया हमने ये वन ऑफ माय फेवरेट कैबिनेट जो कि आ जाती है यहाँ पर हमारी कूलर मास्टर की तरफ से उनकी TD500 मेश कैबिनेट। एंड इसके अंदर ना आपको 3 सामने तो प्री इंस्टॉल्ड ARGB फैंस मिल जाते हैं, बाकी रियर में हम लोगों ने अलग से, जैसे कि हम ज्यादातर अपने पीसी में ये सिल्वर स्टोन का एयर ब्लेजर 120R यूज करते हैं, RGB भी काफी सही रहती है, ओवरऑल क्वालिटी पूरे फैन की काफी अच्छी रहती है, तो ये रियर में एग्जॉस्ट के लिए हम लोगों ने यहाँ पर यूज कर रखा है। एंड जो पूरा पीसी है TD500 मेश के साथ में, जैसे कि हमें जो सामने मेश मिलती है वो डायमंड कट डिजाइन में यहाँ पर मिलती है। ओवरऑल लुक पूरे पीसी का आपको कैसा लग रहा है हमें नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। मुझे तो यार काफी जबरदस्त लग रहा था, काफी जो ओवरऑल एटलास जो यहाँ पर लुक निकल करके आया है वो काफी जबरदस्त है। सो गाइस यही था यार 1,05,000 रुपए का पीसी जो कि हम लोगों ने बनाया हमारे डेविड इब्राहिम जी के लिए, एंड 5600X एंड 3060 के कॉम्बो के साथ में हम लोगों ने यहाँ पर इसको बनाया है। बाकी आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। एंड आपको भी अगर कोई पीसी बाय करना हो, बेस्ट प्राइसेस यार ऑफर करते हैं इस पूरी इंडस्ट्री, इस पूरे मार्केट के अंदर, तो आप डेफिनेटली यार कॉन्टैक्ट कर सकते हो। स्क्रीन पर आपको नंबर मिल जाएगा 7303986007। इस नंबर के ऊपर आप लोग कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। बाकी वेबसाइट के लिंक तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर है ही। मिलेंगे ऐसे एक और नए वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के पीसी वर्ल्ड के साथ में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।